بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم प्यारे दोस्तों इल्म नाफ़े चैनल में आपको ख़ुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और सिलसिले सरतुलनबी सल्ला वसम की इस वीडियो में हम कबीले कुरैश के बतन बनु अदी बिन काब और उसकी मशहूर शख्सियात के बारे में बात करेंगे दो सौ बनोअ अदी कुरै के दस बड़े और मुमताज़ बतून में से एक है और ये खलीफा सानी हजरत खलीफानी हज़रतमर अब्दुलताब रजी अल्लाह अन का खानदान और कबीला है जहूर इस्लाम से कबल मक्का की रियासत में जहाँ मुख्तलिफ अहदे और मनसब क्रैश की मुख्त शाखों के पास से उनमें सफारत और फसल मुकदमात का अहदा बनु अदी के पास था चुनाचे जब कभी क्रैश कहीं कोई सफारत भेजना चाहते तो इसी कबीले के सरबराह या इसके नुमाइंदा शख्स को सफ़ीर बनाकर भेजते इसी तरह जब किसी मसले पर नजा पैदा हो जाता तो क्रैश बनु अदी के अफराज से ही फैसला करवाते थे जमाने जाहलीत में जब आजरत सल्लासम के दादा और बनु हाशिम के सरबराह अब्दुलमतलब का बनु उमैया के रईस हर्ब बिन उमै के साथ तनाजा हुआ तो हजरत उमर रजील्ला के दादा और बनो अदी के सरदार नुफ़ल बिन अब्दुल अज़ा हकम मुकरर हुए और उन्होंने फरीक़ैन के दलाइल सुनकर अब्दुलमलब के हक में फ़ैसला किया नफ़ैल के बेटे खताब भी अपने ज़माने में क्रैश के सफ़ीर और सदात कुरैश में से थे ये हज़रतमर रजी अल्लाह तन के वालद थे और बेश नब्बी से चंद साल कबल फ़ोत हुए खताब के बेटे हजरत उमर अब्न ख़ताब रजी अल्लाह तन किसी तारफ़ के मोहताज नहीं दूसरे खलीफा राशद अशर मुबशर में से एक और इस्लामी तारीख की अजीम तरीन और अहम तरीन शख्सियात में इनका शुमार होता है जिनके दौरे खिलाफत में सरजमीन शाम मिसर लीबिया इराक मशरकी अनातोलिया जनूबी ईरान, खुरासान और सजिस्तान के इलाके फतेह होकर इस्लामी ममलिकत में शामिल हुए और उसका रकबा साढ़े बाईस लाख मुरबा मील पर फैल गया इन्हीं के दौरे खिलाफत में पहली मरतबा यरूशलेम यानी अलुदस फतह हुआ और बाज़ंतीनी सल्तनत का तकरीबन तहाई रकबा जबकि सासानी सल्तनत का मुकम्मल रकबा इस्लामी सल्तनत के जेर नगीन आ गया ये एक इंतहाई बाज़मत इंसाफ पसंद और आदिल हुक्मरान थे जिनकी अदालत में मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों को यकसा इंसाफ मिला करता था इस्लाम लाने में इनका चालीसवा नंबर था इनके इस्लाम लाने से पहले कुरैश के सरबर आवर्दा अशखास में ये और अबू जहल इस्लाम और आ अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में सबसे ज़्यादा सरगर्म थे इसलिए आपने खसूसियत के साथ इन्हीं दोनों के लिए इस्लाम की दुआ फरमाई यानी ऐ अल्लाह इस्लाम को अमर बिन हशाम या उमर इब्न अल अताब से मोज़ज़ कर इनके इस्लाम लाने का वाक़ मशहूर वरूफ है जिसका तरफी जिक्र इन शसी और मौके पर करूँगा दोस्तों हकीकत यह है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन की सीरत वाकयात और इनके दौरे खिलाफत का ख़ुलासा पेश करने के लिए एक अलग वीडियो भी कम है अल्लाह ने चाहा तो इस पर अलग से वीडियो सीरीज़ बनाऊंगा दोस्तों हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन रिश्ते में नबी करीम अलैहि वसल्लम के ससुर भी थे क्योंकि आपकी बेटी हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अनहा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी जोजा बनने का शर्फ हासिल हुआ उमुल ममिन बनने से पहले आप बदरी साहबी खुनैस बिन हदाफ़ा सहमी के निकाह में थी जो गज्वे अहद में ज़ख्मी हो गए और उसी ज़ख्म से मदीना आकर वफात पाई हज़रत उमर रजी अल्लाह तन के ख़ानदान के दीर मशहूर अफराद में आपकी बहन फातमा बिनते खत्ब रजी अल्लाह भाई जैद इब्नखाब रजी अल्लाह जो जंग यमामा में शहीद हुए और आपके बेटे अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तन शामिल हैं जो मुहदस और फ़ीर साहबा में से थे और हजरत हफ्सा रजील् के हकीकी भाई भी थे ये अदीस के एक बड़े हिस्से के रावी हैं मदीना के उन मशहूर असाब फ़तावा साहबा में जिनके फ़तावा की तादाद बहुत ज़्यादा है एक ये भी थे आयमा अरबा में इमाम मालिक रमत आ फ़िक्र का तमाम तर दारदार इन्हीं के फ़तावा पर है हदीस की पहली मशहूर किताब मत इमाम मालिक की ज़्यादातर असनाद एक वास्ते से, उमर रजी ताला से ही है। के लड़ी कहा जाता है आप रजियाल्लाजरी में अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौरे खिलाफत में चौरासी साल की उम्र में वफात पाई दो सौ बुनवदी की दीगर मशहूर शख्सियात में हज़रतमर रजी अल्ला तौन के चचाजाद और ज़मान जाहलीत के मशहूर माहिद जैद बिन आमर बिन नफ़ैल हैं जिन्होंने बुतों की परसिश छोड़कर दीन इब्राहिम की पैरवी की और हक की तलाश में अरब शाम और इराक़ का सफ़र किया और यहूद नसारा केलामा से मिले यहाँ तक कि एक आलम ने आपको बताया कि जिस नबी का आप इंतज़ार करते हैं उसका जहूर आपकी सरजमीन में ही होगा उसके बाद आप मक्का वापस आ गए कुरैश पर अक्सर उनके जबीहे के बारे में ऐप लगाया करते और कहते कि बकरी को पैदा तो अल्लाह ने किया उसी ने उसके लिए आसमान से पानी बरसाया उसी ने उसके लिए ज़मीन से घास उगाई और फिर तुम लोग अल्लाह के सिवा बुतों के नाम पर उसे जबा करते हो ये तो बहुत बड़ी गलती है वैसे नबी से चंद साल कबल शाम के एक सफर से वापसी पर बनखम के कुछ लोगों ने आप पर हमला करके कत्ल कर दिया दोस्तों जैद बनामर के बेटे हजरत सईद बिन जैद रज़ी अल्लाह अन का शुमार अशरय मुबशर में होता है ये साबकीनवरीन साहबा में से थे और सिर्फ तेरह लोगों के बाद इस्लाम लाए इनकी जोजा फ़ातिमा बिनते ख़ताब रजी अल्लाह हजरत उम्र रजील्ला की बहन थी वो भी इनके साथ इस्लाम ले आईं और इस्लाम को छुपाए रखा यहाँ तक कि हजरत उमर रजी अल्लाह अन को मालूम हुआ और उन्होंने दोनों को मारा पीटा उसके बाद ये दोनों मियाँ बीवी हजरत उमर के इस्लाम लाने का सबब बने गजे बदर के अलावा तमाम बड़े मार्कों में शरीक रहे गजब बदर के मौके पर आ हजरत हज़रतली वसलम ने आप को और हजरत तला रजी अल्लाह तन को शाम से आने वाले क्रैश के काफिले के हालात मालूम करने के लिए भेजा था और आपकी वापसी से पहले ही मार्क बदर वकूफ़ पजीर हो गया और नबी करीम सल्लाम ने माले गनीमत में आपका हिस्सा और अजर मुकर्र फरमाया शाम की फतह के बाद आपकी तमाम जिंदगी नहायत सकून और खामोशी से बसर हुई यहाँ तक केसा ने इक्यावन हिजरी में हज़रत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तन के दौरे खिलाफत में सत्तर साल से जायद की उम्र में वफात पाई और मदीना में सपुरद खाक हुए दोस्तों वीडियो का अख्ताम करने से पहले मैं बन की एक नहायत आकिला और फाजिला खातून सहबिया का जिक्र करूँगा जिन्हें शिफा बिनत अब्दुल्ला कहा जाता है ये उन चंद खीन में से थी जो लिखना पढ़ना जानती थी और इसके अलावा झाड़ फूंक भी किया करती थी बिलखसूस चिंटी के कांटे का रुकिया पढ़ कर फूंकती थी इस्लाम लाने के बाद नबी करीम सल्हस से इन्होंने इसके मतलब इस्त भी किया था आपने इन्हें इस रुकिए की इजाज़त दी थी और फरमाया था कि हफ्सा को भी जो उस वक्त आपके निकाह में आ चुकी थी लिखना पढ़ना और चिंटी के कांटे का रुकिया सिखा दो इस तरह इनको पहली खातून मालमा होने का एजाज भी हासिल है सबक राम इनकी बड़ी तज़ीम तक्रीम किया करते थे बिलखसूस उमर रजी अल्लाह तन के हाँ इनकी बहुत कदर मंजिलत थी शाम की फतूहत के नुमाया कमांडर और मशहूर सहाबी हजरत शराबील बिन हसन रजी अल्लाह तन आपके दामाद थेरतर रजील्ला के दौर खिलाफत के आखिर में दागी अजल को लब्बैक कहा और इस जहान फ़ानी से कूच फरमा गई दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अखता करता हूँ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगली वीडियो तक के लिए मैं आपसे इजाजत चाहता हूँ असल वरहमल वबरकू